Hello everyone, welcome to the session. I request everyone to switch on their cameras so that we can start the session very soon. Yeah, hi Verini, hi Yani, hi Pushti. I'm asking, it is of name Crafty Fairies. Kindly rename it to your kid's name so that we can have a communication with the kid. So hi everyone, welcome to the session. Today's session is doodling, and we have with us Avinash ma'am. So I hope you all are very excited for the session. We'll be learning some good doodling techniques today with Avinash ma'am. So first of all, welcome Avinash ma'am to the session. Good afternoon, everyone. Good afternoon, ma'am. And Good yes, afternoon. 2 or 3 more minutes, Avinash ma'am, and then we will start the session. I think your second camera is spotlighted. 1 minute, I am doing that. Okay. They spotlighted for everyone. Yeah, so hi everyone, good afternoon, फटाफट जो भी अभी सो के उठे हैं, those who have just woken up can freshen yourself and be ready for the session. Come on everyone, in the chat, let's greet our Avinash ma'am. Good afternoon and फटाफट फटाफट. Yeah, Ifra, you can ask your doubt in the chat only. Avinash, kindly see the chat when someone is asking questions, I think. Yeah. Volume too slow. Okay. Kindly, like increase your volume. My volume is low. I'm audible now? No, you are totally audible, like clearly audible. Okay, Paras, whose volume is low, you are saying? Can you repeat once? Yeah, Ifra is asking that she does not have a marker, so can she use a sketch pen? Yeah, you can use sketch pen, you can use any color you want to. Okay. Okay, I think the answer has been given. I think people are already there in the session, and we can, I think, start the session now. So over to you, Okay. Avinash ma'am. I'm switching off my Thank mic. you so much. So hello guys, good afternoon to everyone. So for today we decided a topic of solar system for doodling. Okay, so how many of you are really familiar with solar system? Just let me know in comment section, chat box, the name of planets and what's your favorite planets and what do you know about solar system quickly. Like you have 2 minutes and we're gonna start our doodling session after that. Okay, quickly let me know what do you know about our solar system. What is the interesting fact you know about our solar system? Am I audible to you guys? Kindly switch on your camera so that I can see each and everyone here. Take any marker, colors, and pencil, eraser, and a sheet. Okay. So, you guys know anything about solar system, our solar system? Anything, any silly thing you know about our solar system, let me know. I think they are all sleepy today. No, nothing in chat. Yeah, first Mercury, Chara is. Venus, Yeah, Earth, Mars, and but show your Jupiter, and energy so we can start solar doodling. system is a big, let me see a chat box. Yeah. It's a big space where there are planets, it's small and many particles. Okay, wow, this is great. This is great. So today we're going to doodle our solar system, okay, and color it. And we're going to color it very quickly. Solar system is a part of galaxy. Yeah, true. Solar system is a part of galaxy. And how galaxy forms? Milky Way. Okay, ठीक है. Ma'am, your voice is too slow. It is comparatively lower than what you were hearing yesterday. Can you just check once? I think it is audible now, but yeah, fairly Okay. low than yesterday. Wait. I guess I don't know why it's low. Like everything is fine. Like as same as yesterday's setup. Yeah, it is good now. It is good now. Okay.
So shall we start? So कितने planets होते हैं? कितने planets हैं हमारे solar system में? जल्दी बताओ. 8 or 9? 8 or 9? जल्दी. Yeah, good. 8. There are 8 planets in our solar system. So before that, we're going to start doodling our sun. So sun ko kaise doodle kar sakte hain apan? Doodle is that thing like तुम जो कॉपी के पीछे बनाते हो ना अपने कॉपी के लास्ट पन्ने में जो डूडल बनाओगे एकदम फ्री हैंड बनाना है. इसमें कोई एकदम परफेक्शन की जरूरत नहीं है. ठीक है, एकदम फ्री हैंड बनाना है. सो हम लोग क्या करेंगे, हाफ सन बनाएंगे लाइक दिस. ऐसे ना हाफ सर्कल बनाओ. हाफ सर्कल ओके. हाफ सर्कल बनाने के बाद अब सन को हम लोग कैसे बनाते, कल मैंने सनफ्लावर बनाना सिखाया ना, तो बस वैसे ही इसके वो सन को उसके सनफ्लावर जैसे बनाना है. मतलब उसके रेज निकल रहे हैं ऐसे पतले पतले. डूडल डूडल इट. पतले पतले रेस निकल रहे हैं लाइक एंड सबको डूडल फ्री हैंड करना है ना. यू हैव टू मेक डूडल फ्री हैंड. कोई परफेक्शन की नीड नहीं है. इफ यू वांट टू मेक डिफरेंट काइंड ऑफ लाइक वेव्स देन यू कैन मेक योर ओन वेव्स. So this is how I'm going to make sun. Yeah. So here's my sun. It is completed. Okay, this is my sun. And after that, we'll decide ki is pe kya unique karenge. So ye maine doodle kar liya apna sun. अब इसके बाद सबसे फर्स्ट वाला प्लैनेट क्या है सन के बाद? मैम डू वी हैव टू मेक इन पोर्ट्रेट और लैंडस्केप? आई एम मेकिंग इन लैंडस्केप. यहाँ पे हम लोग अपने प्लैनेट्स बनाएंगे तो इट विल टेक स्पेस, अ लॉट स्पेस. सो मेक इट लैंडस्केप. ओके, मेक इट लैंडस्केप. सो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट सन बताओ. What is the interesting facts about sun? Once we are done with the sun part, we'll make mercury. ठीक है? We'll make mercury. तो mercury को सबसे पास बनाएंगे sun के और सबसे छोटा बनाएंगे. सबसे छोटा या Paris? You can ask. हाँ, wow. So सबसे छोटा बनाएंगे अपन mercury को. तो मर्क्यूरी सबसे पास रहता है. सो दिस इज आवर मर्क्यूरी. सिंपल अ सर्कल, सिंपल अ सर्कल. लाइक दिस. ओके, एंड देन आफ्टर मर्क्यूरी विल मेक वीनस. ओके, सो वीनस को थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे इन डिफरेंट डायरेक्शन. ये हमने वीनस को डूबल किया. ये वीनस हमारा गॉट इट. कैन यू डू इट फ्रॉम द फर्स्ट? बेटा आई जस्ट मेड अ सर्कल, हाफ सर्कल, सेमी सर्कल. और उसके बाद कल जो मैंने सनफ्लावर बनाना सिखाया था ना, जस्ट सेम वैसे ही आपको वेव्स क्रिएट करके उसके पेटल्स बनाने, सन को बनाना है. ठीक है, वी आर मेकिंग सोलार सिस्टम, डूडल ऑफ सोलार सिस्टम. ठीक है, एंड वी विल डिस्कस वेरी फन लाइक फैक्ट्स अबाउट ईच एंड एवरी प्लैनेट एंड सन अबाउट सन आफ्टरवर्ड्स. तो जल्दी जल्दी पहले डूडल कर लेते हैं, उसके बाद यहीं पे इसी के
साथ हम लोग उसके फैक्ट्स को लिखेंगे. ओके, सो आफ्टर दैट वी मेड मर्क्यूरी एंड देन वी मेड वीनस. मर्क्यूरी इज द स्मॉलेस्ट प्लैनेट. ओके, मर्क्यूरी इज द स्मॉलेस्ट प्लैनेट इन आवर सोलर सिस्टम. उसके बाद वीनस, उसके बाद अर्थ. तो अर्थ को थोड़ा सा दूर वीनस से और थोड़ा बड़ा, सिर्फ इतना बड़ा, एकदम ज्यादा बड़ा नहीं, थोड़ा सा बड़ा. ओके, एंड देन मास. मास इज लिटिल लाइक सिमिलर टू अर्थ. देन मास, दिस इज मास. देन बहुत बड़ा, लाइक सिक्स टाइम्स बड़ा, जुपिटर. ओके, लाइक सिक्स टाइम्स बड़ा जुपिटर. Kirtik, please let me know if I'm not audible like properly. I think it is okay now. It is going and coming. A little bit disturbance is there, but it is okay now. Okay. Are you from the laptop? Just check noise cancellation one. That may be the reason. Okay. Yeah, just check once. Yeah. It is clear now. As people are saying, it is clear now. Okay. So after Jupiter, what will make? चल जल्दी बताओ. Jupiter के बाद क्या आता है? Chat box में. जल्दी जल्दी बताओ. Jupiter के बाद क्या आता है chat box में? Yeah, Saturn. और Saturn में unique चीज क्या रहती है? Saturn में unique चीज क्या रहती है? Saturn, yeah, rings. Wow, you guys are really smart. And then after Saturn will make Uranus, and then Neptune. This is how we'll create circles. Once done, yeah, sure. Sure. And now we'll begin with sun. So grab your markers, black marker. Grab your marker or sketch pen or anything you want. Like that should be in black color. And start making outlines like this. जहाँ जहाँ lines खींची है ना वहाँ वहाँ पे उसको black marker से cover करो. So this is sun. Sun is the, what are the facts about sun? Let me know. किसको किसको क्या क्या पता है बताओ. Chat box में बताओ किसको किसको sun के बारे में क्या क्या पता है. Like this, we'll create outlines. Sun is also a star. Yeah, sun is also a star. This is how you have to make outlines. Okay. After making outline, erase the pencil part. Okay, जितना भी pencil से आपने create किया है ना sun में, सिर्फ sun में उसको erase करना. Planets को erase मत करना ना, सिर्फ sun को erase करना. अब इसके अंदर विद द सेम मार्कर
the same marker, make lines like this. Like this. Make lines like this to define. Quickly, can I do with black pen? Yeah, you can do with any black pen. First, make sure agar ink pe ink जेल पेन यूज कर रहे हो तो उसके ऊपर वाटर कलर मत करना. ओके, वी गोइंग टू कलर इट यूजिंग क्रेयॉन और यू हैव टू यूज पेंसिल कलर. बट इट यू कैन यूज क्रेयॉन्स और पेंसिल कलर. मार्कर है तो मार्कर को एक बार ड्राई हो जाने देना, उसके बाद उस पर कलर करना. और वाटर बेस्ड कलर मत करना मार्कर के ऊपर भी. Like this. Just random lines following one line. Okay, मतलब एक line के बाद एक line इसको follow करनी चाहिए. जैसे random lines बनानी है आपको. So then ask a question. Yeah, you can use marker. So someone has written a long paragraph about sun. The sun is the star at the center of the solar system. Yeah, this is really correct. And it is nearly a perfect sphere of hot plasma. Yeah, that's why it is really hot and heated to incandescence by nuclear fusion reaction in its core, radiating the energy mainly as visible light and infrared radiation. You googled it, huh? It is by far the most important source of energy of our life on the earth. Yeah, ma'am, sun is 55 times hotter than the surface of boiling water. Yeah, this is great. This is some fun fact I wanted to ask. Yeah, the sun is traveling at 20 kilometer per second. Good guys, good. So itne sare fun facts hame pata chale, we're going to doodle each and every fact. ठीक है, पहले सन को डूडल कर लो, उसके बाद हम लोग फैक्ट्स को भी डूडल करेंगे. ये मैंने सन को डूडल करा है, वैसे आप भी पूरे सन को डूडल करोगे. This is how we going to complete our sun. अब इसके बाद we'll take yellow color and orange color, जैसे हम लोग का sunflower के लिए लिए थे. Same वही shades लेने हैं, yellow, orange. Can you see mine? Varini, I'll see each and every one after we finish the entire doodling session. Okay? So yellow color करना है. Like this. You can use crayons, you can use sketch pens, you can use pencil color. Now notice. अब जो मैं कलर करूंगी ना उसको नोटिस करना. देखो जो मैं कलर कर रही हूँ ना उसे नोटिस करना. सन इज अ स्टार. देखो एक लाइन मैं करूंगी ऑरेंज,
जो हमने लाइंस बनाई है ना, एक लाइन में करूंगी ऑरेंज और फिर एक लाइन में करूंगी येलो. गॉट इट? फिर मैं एक लाइन करूंगी ऑरेंज, फिर करूंगी ऑरेंज, मतलब एक एक लाइन छोड़ के मैं ऑरेंज पहले कर लूंगी. Like this. एक एक लाइन छोड़ के ना ऑरेंज कर लो पहले, फिर बाद में येलो करेंगे. Like this. अब मैंने आधा कर लिया है तो I'll cover yellow part. समझ में आ रहा है ना सबको? मैं कलर कैसे करूं? Remember, sun through a danger light that is called ultraviolet light, which can cause sunburn. Yeah, or maybe okay. So if we talk about ultraviolet light, there is a core, like a membrane or a layer in our atmosphere which protect us from ultraviolet rays. Ek layer hai hamare atmosphere mein jo hame ultraviolet rays se protect karta hai. Name that ultraviolet, matlab wo layer ka naam kya hai? If you guys are really good in science, you can answer this. Yeah, great, Damanpreet. That's called ozone layer. Yeah, Kripik Gupta, ask in chat box. तो अभी तक किसको किसको मैं जो बना रही हूँ साथ में फन फैक्ट्स भी बताते जा रही हूँ ना, तो फन फैक्ट्स को भी ध्यान में रखना है आपको. इट्स योर लाइक नॉलेज गेनिंग सेशन विद डूडलिंग, जस्ट नॉट डूडलिंग. ठीक है, सिर्फ डूडलिंग नहीं है, यू हैव टू लर्न सो मेनी थिंग्स विद डूडल. तो ये तुम अपने आगे जाके ना पढ़ाई पे भी यूज कर सकते हो. तो तुमको कोई टॉपिक समझ नहीं आ रहा है एंड यू वॉन्ट टू लर्न इट वेरी क्विकली एंड वेरी ईजिली, यू कैन ड्रॉ इट. You can draw diagrams, you can draw anything you want regarding that topic and then learn. So this is a technique you can learn through. I don't have orange color, then mix in red and yellow. Mix a little bit of red and yellow, you'll get your orange color. Dekho, orange color karne ke liye main bata rahi hu. Yellow lo, red color lo, jaise maine ye red color liya aur main yellow le rahi hu. Halka sa yellow karo और उसके ऊपर हल्का सा रेड करो, यू विल गेट योर ऑरेंज कलर. तो जल्दी जल्दी क्विकली सन को बना लेंगे अपन, देन विल get to know about each and every planet. उनके भी बहुत सारे fun facts हैं और बहुत interesting है.
वन सेकेंड, जब से बन रहा है ना. यस इफ्रा, यस गुड. स्टार्ट कलरिंग इट, स्टार्ट कलरिंग इट. यस आई हैव सीन, दिस इज कूल. स्टार्ट, यस दिस इज सो कूल निशिका. स्टार्ट कलरिंग इट. जिसने जिसने कलर नहीं किया है उसे जल्दी भी कलर करना शुरू करो, बिकॉज हमें पूरे पूरे प्लैनेट के बारे में जानना है ना, जितने भी प्लैनेट्स एग्जिस्ट करते हैं. Yeah, it is so beautiful. Guys, we'll see each and everyone's afterwards. Pehle bana lete sab. Then we'll give time, 5 to 10 minutes time to share your drawing, your pictures, okay? Kyunki hamara sun complete ho gaya. Tumhara bhi sun aise hi dikhna chahiye. Like, aise. Got it? अब इसके बाद हम आएंगे मर्क्यूरी पे. तो कैन एनीबडी टेल मर्क्यूरी कैसा दिखता है? मर्क्यूरी कैसा दिखता है किसी को पता है? मर्क्यूरी हमारा मून के जैसा दिखता है. हमारा जो अर्थ का मून है ना उसके जैसा दिखता है. या ग्रे, ग्रेइश कलर, वाइटिश कलर पे रहता है. मर्क्यूरी इज स्मॉलेस्ट प्लैनेट. या मर्क्यूरी इज स्मॉलेस्ट प्लैनेट. तो उसको हम लोग आउटलाइन करेंगे पहले, एंड देन विल रब द पेंसिल वाला पार्ट. या इट्स इन ग्रेइश एंड व्हाइटिश कलर. या इट लुक लाइक एग्जैक्टली आवर अर्थ मून. अर्थ का जैसे मून दिखता है ना चांद, वैसे ही हमारा मर्क्यूरी दिखता है. सो हाउ वी कैन डू दिस, कैन यू सो पिक्चर? या दिस इज सो ब्यूटीफुल, दिस इज सो ब्यूटीफुल. आई लव इट, आई रियली लव इट. मर्क्यूरी डज नॉट हैव एनी मून्स और रिंग्स. या वाओ, सब गूगल कर रहे हो, आई नो, है ना? सब गूगल कर करके बता रहे हो मुझे. सो द मोस्ट, इसमें सबसे ज्यादा एलिमेंट क्या होता है? यू नो ना गाइस, एलिमेंट क्या होता है साइंस में? स्टेट्स, मैटर, लिक्विड, गैस, पता है ना? सॉलिड, लिक्विड, गैस. तो इसमें सबसे ज्यादा रहता है आयरन. ओके, आयरन. तो यहाँ पे हम लोग फैक्ट्स लिखते जाएंगे लाइक डॉट्स पे. तो आयरन, हमारा जो आयरन है 70% ऑफ आयरन रहता है मर्क्यूरी पे. लाइक दिस, 70% ऑफ आयरन हैज नो मून. हैज नो मून को आप कैसे बनाएंगे? अब इसको हम डूडल के जैसे बना रहे हैं ना. तो विल गिव आउटलाइन लाइक दिस. Okay, we'll give outline like this. And it is the closest planet. Okay, closest planet. So, iska hum log orbit kaise banayenge? We'll make orbit like this, dotted lines ke saath. Aise dotted lines ke saath orbit banayenge. तो डॉट लाइन बनाओ और उसको ऑर्बिट को क्रिएट करो. ओके, अब यहाँ पे ये मून के सबसे पास,
सॉरी सन के सबसे पास में ना, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे क्लोजेस्ट, क्लोजेस्ट, और उसको भी ऐसे चारों ओर से आउटलाइन कर देंगे लाइक वी आर डूबलिंग इट. ठीक है. एंड नो मून के लिए हम लोग कैसे डिपिक्ट करेंगे? नो मून के लिए विल मेक क्रॉस लाइक दिस. यू कैन सी ये मैंने क्रॉस बनाया और उसको ऐसे आउटलाइन कर दूंगी. तो इट डज नॉट हैव एनी मून. दैट सेज इट सेज इट डज नॉट हैव एनी मून. ओके, समझ में आ रहा है? इजी डूडल्स है. समझ में आ रहा है ना सबको? देखो, आयरन मर्क्यूरी इज मेड अप ऑफ आयरन. जो हमारे इसमें सबसे मेन चीज जो रहता है वो आयरन रहता है. ये सबसे ज्यादा क्लोजेस्ट प्लैनेट है. ठीक है, ये सबसे ज्यादा क्लोजेस्ट प्लैनेट है और इस पे कोई भी मून नहीं होता है. अब मून का कलर क्या है? मून का कलर ग्रे है. तो जस्ट टेक ग्रे कलर और पेंसिल. एक ये मैंने पेंसिल लिया और उसको हल्का हल्का कलर कर देंगे पेंसिल से, क्योंकि पेंसिल का कलर भी ग्रे होता है. उसके बाद थोड़ा सा फैला देंगे कलर को लाइक दिस. दिस इज हाउ यू हैव टू कलर इट. कैन यू सी? This is how you have to color it. और बताओ मर्क्यूरी के बारे में. इसको सबसे सबसे फर्स्ट प्लैनेट है ना, तो अब फर्स्ट आया है तो इसको फर्स्ट नंबर दे देंगे. तो विल मेक नंबर वन हियर लाइक दिस. And we'll write ST over on the top. ST on the top. Okay. और उसके बाद एक ट्रॉफी के जैसे इसका साइन दे देंगे. ट्रॉफी का जो साइन बनाते ना, सबको ट्रॉफी तो मिली होगी स्कूल से, छोटी सी बड़ी सी सबके पास ट्रॉफीज होगी. तो एक ट्रॉफी के जैसे इसको डिपिक्ट करेंगे. लाइक इसने फर्स्ट फर्स्ट पोजीशन पाया है रेस में सोलार सिस्टम के. ये हमने ट्रॉफी बना ली, ट्रॉफी को डूडल कर लिया. एंड विल मेक अ कप ओवर ट्रॉफी. ठीक है, ये हमारी ट्रॉफी बन गई. यस, चलो. अब इसके बाद मर्क्यूरी के इतने सारे पार्ट्स हम लोग फैक्ट्स डिस्कस कर लिए, क्योंकि वो फर्स्ट प्लैनेट है, उसके पास कोई मून नहीं है, वो 70% आयरन से कंसिस्टेड है और वो क्लोजेस्ट प्लैनेट है सन से. ठीक है, नाउ वी विल टॉक अबाउट वीनस. सो वीनस का कलर क्या होता है बताओ? पिंकिश कलर. तो सबसे पहले हम लोग वीनस को आउटलाइन करेंगे. सेम आउटलाइन वीनस का आउटलाइन, उसका भी ऑर्बिटल बनाएंगे डॉटेड लाइन से लाइक दिस. हमने ऐसे डॉटेड लाइन से ऑर्बिटल बना ली. वी आर मेकिंग डूडल्स ना, तो यू डोंट हैव टू बी वेरी परफेक्ट विथ एवरीथिंग. डूडल पे आप कैसे भी हैंड फ्री बना सकते हो, बस मेक श्योर इट विल लुक गुड. तो ये ना जो वीनस होता है इट लुक्स लाइक पिंकिश इन कलर. तो इसको हल्का सा पिंक करेंगे. पिंकिश इन कलर. बीच में थोड़ा सा डार्क पिंक करेंगे.
Yeah, good. So I'm looking here. दिस इज वीनस. अब इसके पास भी ना कोई मून नहीं होता है, तो पूरे हमारे सोलार सिस्टम में ना मर्क्यूरी और वीनस के पास कोई मून नहीं होता है. तो यहाँ पे भी हम लोग सेम वही करेंगे, नो मून के लिए क्रॉस करेंगे एंड विल मेक सर्कल ओवर दैट. वीनस के पास भी कोई मून नहीं होता है, ठीक है. और कभी कभी आप लोगों ने नाइट स्काई पे वीनस को देखा है? कभी नाइट स्काई पे वीनस को देखा है आप लोगों ने, रात के मून के पास? सो आज आज अगर आज अगर स्टार्स दिखते हैं आपके लोकेशन में, तो आई मस्ट से कि बाहर जाना रात के मून के पास, सबसे जो ब्राइटेस्ट वाला स्टार दिखेगा ना, सबसे ब्राइट करता हुआ चमकता हुआ, वो होगा वीनस, ठीक है. मून के बाद देखो, मून सबसे ज्यादा ब्राइटनेस फैलाता है पता है स्काई पे, और उसके बाद जो सबसे ज्यादा ब्राइटेस्ट स्टार दिखता है वो रहता है वीनस. वो एक्चुअली में स्टार नहीं रहता है, वो रहता है वीनस, और हमेशा ये मॉर्निंग तक रहता है, मतलब सुबह के जब सनराइज होता है ना तब तक वो एग्जिस्ट करता है, ठीक है. तो इससे हम लोग इसलिए मॉर्निंग स्टार बोलते हैं. तो यहाँ पे आप मॉर्निंग स्टार लिखेंगे, मॉर्निंग स्टार, मॉर्निंग स्टार. उसको भी आउटलाइन कर लेंगे लाइक दिस. ठीक है, दिस इज मॉर्निंग स्टार. अ फन फैक्ट, अ डे, ठीक है. अब इस पे क्या लिखेंगे? अ डे, यहाँ पे वन डे इन अ मून वीनस, सॉरी, इज इक्वल्स टू और ग्रेटर देन इक्वल्स टू ग्रेटर देन लाइक दिस. अ ईयर इन अर्थ, ठीक है. नाउ मेक अ नोट लाइक दिस. ये डूडल का अलग दूसरा तरीका है. Like this. और ये सबसे ज्यादा ब्राइटेस्ट रहता है ना, तो ब्राइट करने के लिए, अब ब्राइट चमकता हुआ चीज कैसे दिखाते, कोई स्टार अगर चमक रहा है तो उससे ऐसे लाइंस निकालते हैं ना अपन, डायमंड अगर चमक रहा है तो लाइंस निकालते हैं, तो वैसे ना यहाँ से लाइंस निकाल दो जैसे ये चमक रहा है लाइक दिस, ठीक है. ये जैसे चमक रहा है, डायमंड चमक रहा है, जैसे लाइंस निकालते हैं ना, तो वैसे लाइंस निकाल दो. इट विल डिपिक्ट कि ये सेकेंड ब्राइटेस्ट ऑब्जेक्ट रहता है नाइट स्काई पे. ओके, सो वी आर डन विथ वीनस. और यहाँ पे हम लोग सेकेंड लिख देंगे, तो यहाँ पे सेकेंड पोजिशन के लिए सेकेंड हम लोग बड़ा सारा बनाएंगे. सेकेंड, अब इसमें कोई ट्रॉफी नहीं देंगे अपन, वी विल जस्ट मार्क इट एज सेकेंड. सिंपल, कोई ट्रॉफी नहीं देंगे. अब वीनस के बाद क्या आता है? अर्थ. अब अर्थ तो पता है सबको, चलो अर्थ को कलर करो जल्दी जल्दी. अर्थ का कलर क्या रहता है? इट्स ब्लू, ग्रीन एंड व्हाइट. It's blue, take blue, water, jaldi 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 karo, blue,
most area of earth is covered with water? Okay, and green. And leave some white space. Like this. So the fun facts about Earth are, इसके पास क्या रहता है? Magnetic field रहता है. So we'll create magnet. Magnet देखा है ना? Tom and Jerry में जो magnet रहता है, वैसे magnet बनाएंगे. We'll create U structure पे magnet. Yes, but it's a controversy कि सिर्फ Earth पे ही रह सकते हैं एंड विल मेक सम मैग्नेटिक पावर्स लाइक दिस. तो अर्थ के पास क्या रहता है? अर्थ के पास एक स्पेशल पावर है, स्पेशल सुपरनैचुरल पावर है, विच इज मैग्नेटिक पावर. ठीक है, तभी यहाँ पे हमारा नॉर्थ पोल और साउथ पोल होता है. अर्थ में तभी नॉर्थ पोल और साउथ पोल होते हैं. ठीक है, और ये सबसे ज्यादा डेंस्ड प्लैनेट है. तो इस पे यहाँ पे ऊपर पे लिख देंगे डेंस्ड मतलब घना. Dense की spelling? I forgot. हाँ. Densest planet. Sorry. तो ये मैंने densest लिख दिया. अपनी handwriting में थोड़ा सा अच्छे से लिखो. तो अब हमने इसे crown बना दिया dense का. इसको crown बना दो. को मैंने कर क्राउन बना दिया डेंस का, क्योंकि और कोई प्लैनेट हमारा डेंस प्लैनेट नहीं है, सिर्फ अर्थ ही हमारा डेंस प्लैनेट है. ओके, अब उसके बाद इसके पास क्या है? एक मून है. तो एक मून के लिए हम लोग यहाँ पे एक गोला बना देंगे, सिर्फ एक गोला. और वो मून को क्या बोलते हैं? दैट मून इज नोन एज. अब यहाँ से ऐसे हम लोग एरो बनाएंगे और मून से हम लोग एरोप्लेन उड़ाएंगे डूडल पे. ये हमने एरोप्लेन उड़ा दिया. ये मून से उड़ाया है ना, देखो मून से उड़ाया है, याद रखना. मून से मैंने एरोप्लेन उड़ाया और उस पे क्या लिखेंगे? Natural satellite. तो मून क्या है? हमारा एक natural satellite है. अब उसको ऐसे cloud के form पे cover कर देंगे. ओके, वीनस पे मैंने लिखा है वन डे इन वीनस इज इक्वल्स टू और ग्रेटर देन अ ईयर इन अर्थ. एक दिन जो वीनस में होता है वो एक साल से ज्यादा होता है. और उसे मॉर्निंग स्टार भी बोलते हैं और वो सेकेंड प्लैनेट है. ठीक है, और अर्थ के पास एक और ट्रॉफी है, दैट्स द लार्जेस्ट प्लैनेट, लाइक फिफ्थ लार्जेस्ट प्लैनेट. तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे फिफ्थ लार्जेस्ट ठीक है, अब प्लैनेट के लिए PLANET. ये मैंने लिख दिया फिफ्थ लार्जेस्ट प्लैनेट. अब वो किसके पास है? वो है हमारे अर्थ के पास है. सो यू गाइस न्यू ऑल दिस थिंग्स.
पता था आप लोगों को कि हमारा मर्क्यूरी वीनस अर्थ इतने सारे फैक्ट्स के साथ है? अविनाश मैम, लेट्स सी व्हाट दे हैव ड्रॉन. फटाफट या वील आस्क एवरीवन टू शो अस व्हाट दे हैव ड्रॉन या एंड हाउ फार दे हैव गॉन. चलो फटाफट एम एवरीवन, वेरी गुड. Lata is showing us. I think that's her mother's name, if I'm mistaken. Okay. So yeah. Okay. Fatafat. Purva is showing. Very good. Very good, Purva. You can see how much you have drawn and how it is going on in the session. Yeah. Okay. Very nice. Varini, Kashish, Latika. Very good. Very good. Rest of the people, if you can just switch on your camera so we can have a look how much you have drawn and then we will proceed further. Yeah. Okay. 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 So now it's about mass. Okay, mass ko ab jaldi se round bana lo, circle bana lo, aur uska pencil wala part ko rub kar lo. Aur mass kaun se color ka hota hai? मास होता है ऑरेंज कलर का, ऑरेंजिश येलोइश कलर का होता है, ठीक है? तो उसको हम लोग ऑरेंज कलर करेंगे. जल्दी जल्दी करना, वी हैव ओनली 10 मिनट्स ना. ऑरेंज कलर किया और उसके ऊपर हल्का सा येलो चला देंगे टू गिव इट वार्म टोन. So this is how our mask look with yellow and orange color. ठीक है, अब इसमें fun fact क्या है पता है? देख तो ये orange गर्म होगा ये वाला planet है ना, but no, it is the coldest, like colder than other three planets. ठीक है, it is colder than other three planet. It's cool. So make a hashtag like this and write cool planet, right? Cool planet. Okay, Mars gave it cool planet. और इसमें एक और fun fact होता है, इसका जो sunset होता है, ठीक है? अब ये sunset होगा. सॉरी, अब यहाँ पे ना अर्थ का भी ऑर्बिटल बनाना है. यू हैव टू मेक ऑर्बिटल ऑफ अर्थ जो हम मिस कर दिए. एंड फ्रॉम हियर मेक ऑर्बिटल ऑफ अर्थ एंड देन मेक ऑर्बिटल ऑफ मास लाइक दिस. Make orbital of Mars. ये cool planet है as compared to, और सबसे hottest planet कौन सा है? It's Venus. तो उसको हम लोग दे देंगे, Venus को दे देंगे hashtag hottest. Hashtag hottest. Hottest. Got it? Mars पे आ जाते हैं. अब मार्स के पास कितने मून्स है पता है? मार्स के पास है 2 मून्स. दिस इज 2 मून्स. तो हम लोग ना इसका क्या करेंगे, ऐसे साइड में 2 टुक मून बना देंगे. मार्स के 2 टुक मून बना देंगे. अब एक का नाम है, अब एक का नाम क्या है? फोबोस. तो उसको लिख देंगे PHOBOS, फोबोस. और दूसरे का नाम है डेमोस. तो उसको लिख देंगे DEIMOS, डेमोस. फोबोस और डेमोस है 2 मून जो कि है मार्स के. ठीक है, मार्स के पास 2 मून है. वन इज फोबोस PHOBOS और दूसरा है डेमोस DEIMOS, डेमोस. ठीक है, और इस पे सनसेट जो होता है, ठीक है? अब सनसेट कैसे बनाएंगे? यहाँ पे ऐसे सन बनाओ, ठीक है, और ऐसे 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 लाइंस खींच दो.
कि हमारा जो सनसेट होता है ना, तो वहां पे वो ब्लू कलर का दिखता है, तो ब्लू सनसेट लिख दो और मेक अ बॉक्स लाइक दिस. तो जैसे हमारे यहाँ सनसेट हम लोग को ऑरेंज दिखता है ना, हमारा अर्थ ब्लू है, पर सनसेट जब होता है हमारा सनसेट ऑरेंज दिखता है. तो अपोजिट है मार्स में, मार्स ऑरेंज कलर का है, तो उनके क्लाउड्स भी ऑरेंज कलर के दिखते होंगे, है ना. तो वहां पे जब सनसेट होता है, आई हैव द ब्लू कलर, और कैन आई यूज ब्लू स्केच, यू कैन यूज एनीथिंग, यू कैन यूज एनीथिंग. अब वहां पे ब्लू सनसेट होता है, तो जैसे मार्स का कलर ऑरेंज है, तो सनसेट जब होता है वो ब्लू कलर का होता है. अब उसके बाद आते हैं जुपिटर पे, तो जुपिटर के लिए कौन सा कलर यूज करेंगे? विल यूज, ये पूरा ना गैस रहता है जुपिटर हमारा, और इसके पास इसका कलर जो रहता है वो वाइटिश कलर पे रहता है, थोड़ा सा ग्रेइश कलर पे रहता है. तो सबसे पहले आउटलाइन बनाओ. आउटलाइन, और उसके बाद ऐसे ना लाइंस खींच दो बॉल के जैसे, बस. तो ये हमारा जुपिटर है, और कुछ करने की जरूरत नहीं है, वो व्हाइट कलर का ही रहता है. जुपिटर हमारा व्हाइट कलर का ही रहता है. इसका ऑर्बिटल बना लेंगे जल्दी से. अब ऑर्बिटल बना लिया हमने. अब फन फैक्ट, द क्रेजीएस्ट फैक्ट अबाउट जुपिटर इज इट हैज 79 रिंग्स, सॉरी 79 मून्स. तो एक मून बड़ा सारा बनाएंगे और उसमें 79 लिख देंगे, ठीक है? 79, और उसमें जगह होगा तो मून्स लिख देना, तो यू विल गेट टू नो कि वो मून्स है, ठीक है? और ये ना पूरा गैस होता है, ठीक है? ये जो प्लैनेट है ना पूरा गैस से बना है. तो गैस को हम लोग कैसे डिपिक्ट करते हैं, कोई भी गैस बनाते हैं तो ये ऐसे वेपराइज, वेपराइज होता है तो गैस रहता है ना वो, तो ये हम ऐसे उसको गैस बनाएंगे. सो दिस इज गैस. तो ये जो पूरा हमारा जुपिटर है वो गैस से बना है, ठीक है? अदर फन फैक्ट, ये फास्टेस्ट स्पिनिंग है. तो फास्टेस्ट स्पिनिंग मतलब बहुत जल्दी जल्दी घूमता है ये, इतनी जल्दी जल्दी घूमता है ये कि इंसान वहां पे खड़ा नहीं हो सकता, ठीक है? अगर इंसान खड़ा होगा तो वो चक्कर खा के गिर जाएगा, इतनी जल्दी जल्दी घूमता है, ठीक है? और सबसे फन फैक्ट, मतलब सबसे कॉमन चीज है, ये लार्जेस्ट प्लैनेट है. तो इसको हम लोग लार्जेस्ट प्लैनेट के लिए बीच में लिखेंगे ऐसे, लार्जेस्ट. लार्जेस्ट, ठीक है? लार्जेस्ट प्लैनेट. और इसके पास ना रिंग्स होती है, पर वो सैटर्न के जैसे दिखती नहीं है, इसके पास रिंग्स भी होती है पर वो सैटर्न के जैसे दिखती नहीं है, ठीक है? अब उसके बाद हम जाएंगे सैटर्न पे. हाँ, उसके बाद सैटर्न है, सैटर्न को भी आउटलाइन करो. सैटर्न को हमने आउटलाइन किया. सैटर्न का फन फैक्ट क्या क्या है? इसके पास ना बहुत सारे रिंग्स है, तो हम लोग ऐसे इतनी सारी रिंग्स बनाएंगे, मतलब 6-7 रिंग्स बनाएंगे आराम से, लाइक दिस. ये हमने रिंग्स बना ली, सैटर्न की रिंग्स बना ली. अब सैटर्न का कलर क्या होगा? सैटर्न का कलर, वन सेकेंड, ये येलोइश कलर पे रहेगा, थोड़ा सा येलोइश कलर पे, बस हल्का सा येलो, क्योंकि ये भी गैस है, तो इसको भी हम लोग गैस की जैसे डिपिक्ट करेंगे. वन,
two and three gas और ये सेकेंड लार्जेस्ट प्लैनेट है, ठीक है, सेकेंड लार्जेस्ट प्लैनेट, तो यहाँ पे हम लोग इसको सेकेंड लिखेंगे, सेकेंड और नीचे में लार्जेस्ट प्लैनेट, ऐसे करके उसको हम लोग क्लाउड बना देंगे, सेकेंड लार्जेस्ट प्लैनेट, ठीक है। और इसके पास कितने मून्स है बताऊं? इसके पास जुपिटर से भी ज्यादा मून्स है, 82, इसके पास 82 मून्स है। अब इतने सारों के तो नाम मैं लिखवा नहीं सकती है ना, तो सिर्फ नंबर्स लिख रहे हैं। जुपिटर के पास 79 मून्स है और यूरेनस के पास, सैटर्न के पास 82 मून्स है। ठीक है, और ये इतना ज्यादा हल्का रहता है, मतलब ऑफ कोर्स गैस से बना है, ठीक है, ये सब गैस से बने हैं, तो ये इतना ज्यादा हल्का रहता है कि ये पानी पे भी तैरता है। तो इस पे ऐसे नीचे में ना पानी बनाओ, दैट विल लेट यू नो कि ये फ्लोट भी करेगा। और नीचे लिखो इवन फ्लोट ऑन वाटर, इवन फ्लोट ऑन वाटर। अब इतना लिखने के बाद ऑर्बिटल लाइन जल्दी से खींच लो, लाइक दिस, ऑर्बिटल लाइन खींचने के बाद, ठीक है, इतना हुआ। अब हम लोग जाएंगे यूरेनस पर, यूरेनस पे सेम यूरेनस का आउटलाइन करो, उसको रब करो। अब यूरेनस का कलर क्या होता है पता है? एकदम लाइट ब्लू, एकदम लाइट ब्लू, तो एकदम लाइट ब्लू कलर करेंगे। ये लाइट ब्लू कर लिए हम लोग यूरेनस को। अब इसके पास सबसे ज्यादा, मतलब दूर है तो ये कोल्डेस्ट प्लैनेट है, ठीक है, कोल्डेस्ट प्लैनेट है, मतलब यहाँ पे ना हम लोग इसको स्कार्फ पहना देंगे। तो हाउ विल मेक स्कार्फ, ये हमने इसको स्कार्फ पहनाया जैकेट जैसा, एक मफलर पहना दिया, लाइक नॉट स्कार्फ इट्स मफलर, तो ये हमने मफलर पहना दिया इसे। तो ये सबसे ज्यादा कोल्डेस्ट प्लैनेट है। ठीक है, ये मफलर हमने पहना दिया जस्ट बिकॉज इट इज द कोल्डेस्ट प्लैनेट, और नीचे पे लिख दोगे कोल्डेस्ट प्लैनेट। ये हमने लिख दिया एंड विल मेक आउटलाइन like this, coldest planet, ठीक है। अब इनके पास ना यहाँ पे है ना डायमंड बनाना, ऐसे डायमंड बनाना, ये डायमंड बनाया और यहाँ पे डायमंड का जो चमकता है लाइट वो, और लास्ट में नेपट्यून को भी ऐसे आउटलाइन कर लो, ठीक है, और उसके बाद उसको रब कर लो, डायमंड बनाओ, यूरेनस और नेपच्यून के बीच में डायमंड बनाना, ठीक है, यूरेनस और नेपच्यून के बीच में डायमंड बनाओगे। तो फन फैक्ट इज अबाउट यूरेनस एंड नेपच्यून, इट कैन लाइक रेन डायमंड, ठीक है, वहां पे जब बारिश होती है ना तो बारिश में ना डायमंड आता है, तो नीचे रेन्स लिख दो, रेन्स लिख के एक इधर से विंग निकाल दो और एक इधर से, लाइक फ्रॉम यूरेनस देयर इज नो प्लेस, कोई नहीं बच्चा, यू कैन क्रिएट नीचे ऊपर एनी वेयर यू वॉन्ट, जहां पे प्लेस है,
बस उसको डिपिक्ट कर देना कि यूरेनस और सैटर्न है साथ में, तो रेन बनाओगे. तो ये बोल रहा है यूरेनस और सैटर्न जब सॉरी यूरेनस और नेपच्यून जो रहते हैं वहां पे जब बारिश होती है तो डायमंड गिरते हैं, ठीक है. और यूरेनस के पास 27 मून्स है, ठीक है. तो 27 इज स्मॉल वैल्यू देन 82, तो हम लोग 27 का सर्कल छोटा बनाएंगे 82 के कंपैरिजन में, ठीक है. क्या उसके बाद लास्ट वाला बचा है, दैट इज नेपच्यून. और नेपच्यून हमारा पूरा ब्लू रहता है, पूरा ब्लू. नेपच्यून इज द लास्ट प्लैनेट इन सोलार सिस्टम और वो पूरा ब्लू होता है. इसका यूरेनस का ऑर्बिटल लाइन बना लेना. Like this. अब उसके बाद नेपच्यून का भी हम लोग एक ऑर्बिटल लाइन बना लेंगे दूर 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 दूर. अब ये ना स्मॉलेस्ट गैस जाइंट है, मतलब ये वाला जो पार्ट है ना जुपिटर से लेके नेपच्यून तक वो हमारा गैस जाइंट है. तो नीचे पे गैस जाइंट GIANT, ठीक है. अब इसको भी क्लाउड बना लेंगे क्योंकि क्लाउड भी एक गैस का ही फॉर्म रहता है. तो क्लाउड बना लिया हमने ऐसे, और इसमें कवर कहाँ तक करेंगे, जुपिटर से लेके नेपच्यून तक, जुपिटर से लेके नेपच्यून तक. ठीक है. और ये सबसे स्मॉलेस्ट गैस जाइंट है, तो यहाँ पे नीचे लिखेंगे स्मॉलेस्ट गैस जाइंट GIANT लाइक दिस एंड देन विल मेक क्लाउड. फ्री हैंड, एकदम फ्री हैंड बनाना, इट्स डूडल. इसके पास ना 14 मून्स है, तो 14 इज स्टिल स्मॉलर देन 27, तो उससे भी छोटा सर्कल बनाएंगे. 14 मून्स है और इसके पास भी रिंग्स रहती है बट कम रहती है एज कंपेयर टू दूसरे, तो दो ही रिंग बनाएंगे. सो दैट इज ऑल अबाउट सोलार सिस्टम डूडल. सबका डूडल बना. नेपच्यून लास्ट प्लैनेट है, वो स्मॉलेस्ट गैस जाइंट है और 14 मून्स है उसके पास, और उसके पास रिंग्स है कुछ कुछ. दैट्स इट. सबका सोलार सिस्टम कंप्लीट हो गया विद द फन फैक्ट्स. यस, गुड. चलो एक एक करके सब दिखाओ. गुड, सब दिखाओ, सबने बनाया है. वाओ, सबको इंटरेस्टिंग लगा ये जो टास्क था, सबको इंटरेस्टिंग लगा? कमेंट सेक्शन पे बताओ, चैट बॉक्स पे. या वी वुड लाइक टू हियर व्हिच वन इज द मोस्ट इंटरेस्टिंग फैक्ट यू ऑल फेल्ड, व्हिच फैक्ट यू फेल्ड वाज द मोस्ट इंटरेस्टिंग वन. फटाफट लेट्स शेयर इट फ्रॉम आवर स्टूडेंट्स. व्हिच वाज द मोस्ट इंटरेस्टिंग फैक्ट दैट यू लर्न टुडे एंड हाउ डिड यू एंजॉय द सेशन, दैट आल्सो यू शुड राइट इन द चैट बॉक्स. But after everyone, let's wrap the session. It's already been more than 1 hour. Venus time. Okay. Venus time. Very good. What else did you feel was the most interesting fact about today's one? Okay. Earth. Okay. So how did you enjoy it? I'm opening the session. Let's have a small chat and we will end the session now. I'm opening 1 minute. Yes, you all can unmute yourself now and just inform us how did you like the session.
फटाफट चलो. थैंक यू अश्विनी. एनीवन एल्स? या थैंक यू. The session was amazing and I learned about the doodling for the first time. So I enjoyed a lot. Thank you, Ifra. Make sure that you all send your beautiful created doodles to us and we'll be happy to see them and share it with our teachers and everyone. Okay. Thank you so much, everyone. See you tomorrow with Avinash ma'am for the calligraphy bookmark session. Hope you all will join tomorrow. Bye-bye. Good evening. Have a nice day. Bye-bye, everyone. Hello, ma'am. Yeah. Yes. Ma'am. Last yes. Ma'am, आपका लास्ट में जो पिक है वो शो नहीं हो रहा. लास्ट पे जो अब हुआ? No, ma'am. Which pic? लास्ट में आपने यहाँ जो ब्रैकेट में लिखा है वो. Kind of zoom in. Avinash, just zoom in, I think. Oldest planet के नीचे हाँ. हाँ ये गैस जाइंट. Okay, ma'am, done. Okay. Thank you. Chalo, bye bye everyone. Bye bye. See you tomorrow. Thank you, Avinash ma'am. Bye bye. Bye ma'am. Bye ma'am. Bye, Vanchita.